Good morning everyone, welcome to this video. Student, we are going to start chapter 2, that is memory and storage. Okay, so student, before start, let me clear you, you all have to join the Zoom meeting. And you know, in Zoom meeting you can ask me queries live and I can solve your problem live. Okay, so all you have to must join the Zoom class where we will do the practicals. Okay, so now let's start the chapter. You know, man has got a wonderful gift from the God, the ability to think. We all have a ability of thinking, and that is a wonderful gift from the God. Our intelligence, our ability to take decisions, this all is only present in the man. You know, computer is only a device. We all know that computer is only electronic device. Okay, computer is only an electronic device. Okay, so it does not have its own mind. Uska khud ka apna mind nahi hai. It does not take any decisions. Wo khud se apne koi decision nahi le sakta hai. Okay. Okay, a computer cannot think on its own, yet it has superseded the man because of its huge storage capacity. Lekin uske baad bhi computer, aaj ki date mein computer ne man ki jo capacity hai, usko bhi superseded kar diya. Okay, so the CPU is the brain of the computer. We all know that CPU. In previous chapter, we learned about the CPU. CPU is central processing unit. That is the brain of the computer. It controls all the information it receives through input units and store in its memory. Okay, it receives all the informations from input device and stores in its memory. Okay, computer also has memory. These are the chips. These are the electronic chips. But it has the memory that is made by the man, of course. However, we tend to forget things over time, but computer can retain the stored data for years together. Okay, however, we tend to forget things. Hum bahut sari cheeze bhul jate hain, but computer can store or retain the data for years together. Bahut saalon tak computer mein aap data ko store kar sakte ho. You can store, and but we can forget. हम अपनी चीज़ें जो हमारे mind में store होती हैं, हम बहुत सारी चीज़ें भूल जाते हैं. But the things that are stored in computer will remain same. Okay? So, this data can be retrieved from computer's memory when needed. और जो computer की memory, जो भी data आपका save है, whatever the data is saved, we can retrieve. We can get from the computer's memory जब भी हमें ज़रूरत होगी. Whenever it is needed. Is it clear to everyone? So, computer has the memory to store data. Okay, so first we will learn about the bits and bytes. You know, computer can understand only two state. You know, computer is an electronic device. Computer is an electronic device, and it only understand the language of on and off. On means one, off means zero. It only understand the language on one and zero. It means on and off. But the programming is done like this. इस तरीके से computer के लिए programming की जाती है कि वो zero one की form में ही बहुत सारी चीज़ें computer को instruct कर दी जाती है. Okay? These two digits zero and one are called binary digit. Okay? These two digit zero and one are called binary digits and can be called bits. The amount of data and instruction that can be stored in computer memory is measured in bytes. Okay, that amount of data that is instructed to computer, and that is amount of data that is saved in computer, stored in computer memory, uska jo measurement hai, it is measured in byte. It is in byte. Okay, just for example, length ki unit kya hai? The unit of length is what? Measurement of length is in which unit? It is in meter.
सिमिलरली आवर मेमोरी सॉरी कंप्यूटर्स मेमोरी इज मेजर्ड इन बाइट्स. ओके, इवन कंप्यूटर हैज सर्टेन अमाउंट ऑफ मेमोरी. एक हर कंप्यूटर में एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ मेमोरी होती है. जितनी आपने उसमें मेमोरी आपने जितना उसको मेमोरी आपने जितनी उसमें ऐड की होगी, वट एवर द हार्ड डिस्क इज देयर, वट एवर द रैम इज देयर, वट एवर द रोम इज देयर. वी विल लर्न अबाउट द रैम एंड रोम इन अवर नेक्स्ट स्लाइड. ओके, सो वट एवर द मेमोरी इज गिवन टू दैट पर्टिकुलर कंप्यूटर, सो इट हैव दैट अमाउंट ऑफ मेमोरी. ओके, इट डिटरमाइंस द नंबर ऑफ प्रोग्राम्स ऑन अ कंप्यूटर एंड कैन रन एट अ टाइम एंड हाउ फास्ट दिस प्रोग्राम विल रन. यू कैन सी यू ऑल आर सीइंग दैट योर कंप्यूटर इज रनिंग इन अ वेरी फास्ट वे एंड ऑल द थिंग्स ऑल द इंस्ट्रक्शन आर स्टोर्ड इन द मेमोरी. आई ऑलरेडी एक्सप्लेन यू योर कंप्यूटर अंडरस्टैंड ओनली जीरो इन वन लैंग्वेज. कंप्यूटर इज ओनली इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस एंड इट इज अ डिवाइस, इट इज नॉट अ ह्यूमन बींग. वी नीड टू इंस्ट्रक्ट ईच एंड एवरी थिंग टू कंप्यूटर इफ यू आर मेकिंग कंप्यूटर ऑन. सो दिस इंस्ट्रक्शन ऑल्सो इज इंसर्टेड देयर दैट वेन वी विल क्लिक ऑन दिस बटन द कंप्यूटर विल ऑन एंड वेन विल क्लिक इन दिस देन दिस फोल्डर विल ओपन. दीज ऑल इंस्ट्रक्शन आर गिवन इन कंप्यूटर एंड दीज इंस्ट्रक्शन आर स्टोर्ड इन मेमोरी. ओके, एंड दीज ऑल इंस्ट्रक्शन रन्स वेरी फास्ट, दैट्स वाई योर कंप्यूटर इज रनिंग फास्ट. आपके कंप्यूटर तो फास्टली रन करता है, आप क्लिक करते हैं और काम हो जाता है. सो इट मीन्स क्या है, जो आपकी मेमोरी में जो इंस्ट्रक्शन स्टोर्ड है वो बहुत फास्टली वर्क करती है. एवरी कंप्यूटर हैव टू टाइप्स ऑफ मेमोरी, वन इज योर इंटरनल मेमोरी, वन इज योर एक्सटर्नल मेमोरी. ओके, सो वी विल लर्न अबाउट दीज टू टाइप्स ऑफ मेमोरी. सो वी कैन सी दैट मेमोरी, आई विल टेल यू डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेमोरी. ओके, सो फर्स्ट इज बिट. बिट मीन्स वन बिट, आइदर जीरो और वन. ओके, निबल, फोर बिट इक्वल टू वन निबल, वन निबल इक्वल टू फोर बिट. ओके, ये बिगर यूनिट है निबल. जैसे आपकी मीटर किससे बड़ी क्या हो गई, किलोमीटर हो गई. सिमिलरली द यूनिट बिगर देन बिट इज निबल. ओके, एंड व्हाट इज बाइट, एट बिट मेक्स वन बाइट, एट बिट्स मेक्स वन बाइट. ओके, एंड व्हाट इज किलोबाइट, 1024 किलो बाइट्स मेक्स वन किलोबाइट, 1 KB. आप बोलते हैं इतने KB का डेटा है मेरे पास, इतना ये है. सो दिस इज ऑल द मेजरमेंट ऑफ मेमोरी और डेटा. ओके, सो योर डेटा ऑफ कंप्यूटर इज मेजर्ड इन दीज यूनिट्स. ओके, MB मेगाबाइट. ओके, सो 1024 किलोबाइट इक्वल टू 1 MB, यानी कि 1 MB. 1 GB इक्वल टू 1024 MB. ओके, एंड 1 TB इक्वल टू 1024 GB. 1 PB इक्वल टू 1024 TB. 1 EB इक्वल टू 1024 PB. 1 ZB इक्वल टू 1024 EB. ओके, एंड 1 YB इक्वल टू 1024 ZB. सो दीज ऑल आर द रिलेशन ऑफ द मेमोरी यूनिट. दीज ऑल आर द यूनिट्स ऑफ मेमोरी. ओके, एंड यू आर गेटिंग ऑल्सो योर इंटरनेट डेटा इन, यू आर ऑल्सो मेजरिंग योर डेटा इन दिस फॉर्म ओनली. सो कंप्यूटर डेटा, कंप्यूटर मेमोरी, कंप्यूटर वेट एवर इज स्टोर्ड इन कंप्यूटर, दैट ऑल इज मेजर्ड इन द फॉर्म ऑफ दीज यूनिट्स. दीज आर द यूनिट्स एंड दीज आर द यूनिट्स, दोज आर इंक्रीजिंग डाउनवर्ड. ओके, द स्मॉलेस्ट यूनिट इज बिट, देन निबल, देन योर बाइट, देन योर किलोबाइट, देन योर मेगाबाइट, देन योर गीगाबाइट, देन वी कॉल इट KB, MB, GB, TB, PB, EB, ओके, ZB, ओके, एंड YB. ओके, दीज ऑल आर द यूनिट्स ऑफ मेमोरी. ओके, यूनिट्स ऑफ मेमोरी इन विच डेटा इज स्टोर्ड. इज इट क्लियर टू एवरीवन? नाउ इंटरनल मेमोरी, वी विल टॉक अबाउट द इंटरनल मेमोरी.
यू नो योर कंप्यूटर हैविंग टू टाइप्स ऑफ मेमोरी, वन इज योर एक्सटर्नल मेमोरी, वन इज योर इंटरनल मेमोरी. ओके, इट्स ऑल्सो कॉल्ड प्राइमरी मेमोरी और मेन मेमोरी. दिस मेमोरी इज ऑल्सो कॉल्ड प्राइमरी मेमोरी एंड द मेन मेमोरी. इट इज बिल्ट इन मेमोरी डिजाइड टू स्टोर इंस्ट्रक्शन वाइल द कंप्यूटर इज वर्किंग. This is the memory that is built in the computer system. In your, you know, your in your computer, there is a motherboard. You learned in the previous class that there is a motherboard inside the CPU, where all the electronic devices are inbuilt. There also the primary memory, the main memory, is built in and stored. Okay? So in this memory, all the instruction of the computer that in which it is working, all the instructions are stored. The data stored in Intel memory is erased when computer is turned on. Okay, when our computer is turned off, all the memory is erased. When we open the computer system, then all the memory transferred from hard disk to the RAM. Okay, your all the memory, all the instructions are get loaded from your hard disk to the RAM, that is your main memory and your primary memory. These are also of two types. One is your RAM, one is your ROM. Okay, RAM is called random access memory, ROM is called read only memory. There are two types of memory. RAM is a temporary memory and ROM is a permanent memory. Okay, so what is RAM? RAM, in RAM, all the programs are running in the RAM. Whatever you are doing in computer, the software, the operating system, everything is, every part of computer, every instructions of computer are running in the RAM. Okay, when we start the computer, yeah, hum computer start karte, then it will take 5 minutes or approx 10 seconds to open the computer. Okay, it take 10 seconds to open the computer or at most 1 minute to open the computer. So what is happening that time? Actually, what is happening that time? Your all the programs for the computer are stored in the CPU, the part that is called hard disk, that are stored in the hard disk are transferring from your hard disk to the RAM. And then RAM will run all the programs. In RAM, in your random access memory, all the program will run. And when your computer is turned off, all the programs will get erased. And when you will start it again, then all the program will load in the RAM and it will run for that particular time period. Okay? There is also a primary memory is also of permanent type. This is your ROM. This is fixed in computer, but it store very less instruction. It is only to start a computer. Your computer starts just because of this ROM. It only contain the data like your date, like your loading program that will help to load the program from hard disk to the RAM. Okay, so only small part of instruction is stored in the ROM, that is read only memory. It cannot be changed, but RAM, random access memory, it can be changed. Okay, so let's learn about it further. First, we will learn about the RAM, random access memory. It stores the information temporarily. Ye information temporarily store karta, as I already told you, just like your blackboard. Once ma'am is coming in your class, ma'am will write everything on your blackboard, and when you will get everything, then blackboard will be rubbed, will be erased, will be cleaned. So this is what RAM is doing in case of computer system. When you on the computer, all the information that is stored in the hard disk will transfer to the RAM. And RAM will run all the programs for you. RAM will operate all the programs for you. And these will be displayed to you accordingly.
ओके द इंफॉर्मेशन स्टोर्ड इन द मेमोरी इज लॉस्ट. जो भी इंफॉर्मेशन आप रैम में स्टोर करते हो वो लॉस्ट हो जाती है व्हेन योर कंप्यूटर इज टर्न ऑफ. फॉर एग्जांपल यू आर डूइंग वर्क इन एमएस वर्ड. ओके यू आर डूइंग वर्क इन एमएस वर्ड एंड यू फॉरगेट टू सेव इट. आपने उसको सेव करना भूल गए. जब तक आपका कंप्यूटर ओपन है बेटा इट विल ओनली सेव इन रैम. इट इज सेव्ड इन रैम. बट इफ यू विल फॉर एग्जाम्पल सडनली आपने कंप्यूटर ऑफ कर दिया यू फॉरगेट टू सेव द प्रोफाइल. आप फाइल को सेव करना भूल गए. देन व्हेन यू विल अगेन ओपन द योर फाइल देन योर फाइल विल नॉट ओपन. इट विल बी erased from the memory because your RAM, your computer is off and computer off means all memory will be erased. So that's why we are instructing you, you have to save your file. What happened when we save the file, it is stored in the hard disk. Actually में होता क्या है जब अपनी फाइल को स्टोर करते हैं वो हार्ड डिस्क में जाके स्टोर होती है. वो रैम से हार्ड डिस्क में चली जाती है किसी पर्टिकुलर फोल्डर में चली जाती है. That's why जब आप दोबारा कंप्यूटर ओपन करते हो तो वो दोबारा हार्ड डिस्क से रैम में आके आपको डिस्प्ले हो जाती है. बट अगर आप सेव नहीं करोगे तो वो जब तक कंप्यूटर ऑन रहेगा तब तक तो रहेगी बट जैसे ही कंप्यूटर ऑफ हो जाएगा इट विल बी लॉस्ट. इज इट क्लियर टू एवरी वन? सो द इंफॉर्मेशन स्टोर्ड इन द मेमोरी इज लॉस्ट व्हेन यू टर्न ऑफ द कंप्यूटर और द पावर गोज ऑफ. When we start computer, the operating system is loaded into RAM. जैसे मैंने आपको बताया जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं आपका ऑपरेटिंग सिस्टम लोड होता है आपके रैम में. Even any software that we run is also loaded into computer. For example, मुझे MS PowerPoint ओपन करना है, मुझे MS Word ओपन करना है, तो जैसे ही मैं क्लिक करूँगी तो बिकॉज कंप्यूटर इज वर्किंग वेरी फास्ट तो हमें लगता है कि हम बहुत फास्टली वर्क हो गया पर एक्चुअली में जब आपने क्लिक किया तो वो आपकी सारा जो इंस्ट्रक्शन है जो उस एप्लीकेशन के लिए जो प्रोग्रामिंग हुई है वो प्रोग्रामिंग हार्ड डिस्क से रैम में आएगी फिर आपको डिस्प्ले होगी. ओके बट द योर कंप्यूटर वर्क्स वेरी फास्ट. हमको लगता है सब कुछ बड़ा ईजिली हो रहा है बहुत फास्ट बहुत सब कुछ रैम में ही हो रहा है जबकि वो कहाँ स्टोर है आपका वो आपका हार्ड डिस्क में स्टोर है. ओके इट मीन्स दैट कंप्यूटर विद मोर रैम विल वर्क फास्टर देन अ कंप्यूटर विद लेसर रैम. इसका मतलब क्या है कि जिस कंप्यूटर में रैम ज़्यादा होगी वो ज़्यादा फास्ट वर्क करेगा एज़ कम्पेयर टू द रैम विच हैविंग द लेस रैम. ओके तो रैम ज़्यादा होगी तो वो जल्दी फास्ट फास्ट काम करेगा. ओके रैम जो है एक फास्ट मेमोरी है. इट इज़ नॉट अ मेमोरी टू स्टोर इट इज़ अ मेमोरी टू वर्क at a time but when it is more in your computer then your computer will work fast. It is the fastest memory. So if you will increase RAM in your computer will work fast. Is it clear? So because if your RAM is having good capacity then your operating system every software can load it in a properly. Okay and fastly. For example, in a calculator, information exists till the calculator is on. आपने देखा होगा calculator में भी RAM होता है बेटा. जब तक आप काम करते हो जब तक calculator on होता है तब तक data save होता है. क्या उसके बाद भी data get कर सकते हैं आप calculator से? नहीं कर सकते because it is also using a RAM memory. When you are working, you will get the data. When your calculator is off, then your data will be erased. Similarly, RAM is working like this. It is the fastest memory and it is working at a time. When your computer is on, all the data stored in hard disk will load in the RAM and then your computer will work in a very fast way. And when the computer is off, your all data will be erased. Whatever you will save, that will be saved. जो आप सेव करोगे वो सेव होगा और वट एवर जो डेटा लोड हुआ था वो दोबारा आपका हार्ड डिस्क में ही रहेगा पर वो रैम से हट जाएगा. आई मीन यू विल अगेन ऑन द कंप्यूटर देन द सेम प्रोसेस विल हैपन अगेन. इज इट क्लियर टू एवरीवन? सो आर यू ऑल क्लियर विद द रैम? द फुल फॉर्म ऑफ रैम इज व्हाट? रैंडम एक्सेस मेमोरी. सो यू कैन सी स्टूडेंट ऐसी ये होती है रैम. दीज आर द टू रैम्स. ओके एंड दिस इज योर मदरबोर्ड. You can see this motherboard. Okay, here this is RAM is attached in it.
यहाँ स्लॉट्स होते हैं और स्लॉट्स में आपकी रैम को आप इजीली अटैच कर सकते हैं. 2, 3, 4 स्लॉट्स आर देयर, यू कैन अटैच योर रैम देयर. 2 स्लॉट्स आर देयर, ओके, देयर यू कैन अटैच द रैम्स. ओके, सो दिस इज हाउ रैम लुक्स. दिस इज योर मदरबोर्ड वेयर ऑल द इलेक्ट्रॉनिक रैम, रोम, ऑल द डिवाइसेस आर देयर ओनली. योर हार्ड डिस्क अटैच देयर ओनली. ओके, हार्ड डिस्क यहीं कहीं अटैच होती है. क्लियर? दिस इज योर फैन ऑफ द कंप्यूटर. हार्ड डिस्क इज दिस वन, आई होप. नो नो, नॉट दिस वन. इट इज इन देयर ओनली हेयर समवेयर. ओके, बिकॉज इट इज़ नॉट इन द फॉर्म दैट आई एम नॉट एबल टू शो यू. समाइम इफ आई मेक माई कंप्यूटर क्लीन, देन आई विल शो यू. आई विल मेक अ वीडियो फॉर यू एंड आई विल शो यू द ऑल पार्ट्स ऑफ द मदर बोर्ड. ओके, सो नाउ लेट्स लर्न अबाउट द रोम. आई टोल्ड यू रोम इज अ रीड ओनली मेमोरी. इट ओनली होल्ड द स्टार्टअप इंस्ट्रक्शन. मतलब कंप्यूटर को सिर्फ स्टार्ट करने की जो इंस्ट्रक्शन है वो इसमें स्टोर है. इट प्रिपेयर द कंप्यूटर टू फॉर यूज, ताकि आप कंप्यूटर को यूज़ कर सको उसके लिए कंप्यूटर को प्रिपेयर करता है. जब तक आपके कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम भी नहीं है तो आपका कंप्यूटर ऑन होता है, एक सेटअप विंडो आती है. ओके, एक विंडो आती है जिसमें आप क्या करते हो, अपने कंप्यूटर की जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसे ऐड करते हो. दैट विंडो इज कमिंग जस्ट बिकॉज ऑफ द रैम. दीज इंस्ट्रक्शन स्टार्टअप विंडो इज स्टोर्ड इन द रोम रीड ओनली मेमोरी. यू कांट चेंज दिस मेमोरी. ओके, इट ऑल्सो कंसिस्ट ऑफ प्रोग्राम दैट चेक द प्रॉपर वर्किंग ऑफ ऑल कंप्यूटर पार्ट्स. आप देखते होंगे व्हेन योर कंप्यूटर स्टार्ट्स ऑन देन योर ऑल प्रोग्राम ऑल द पार्ट्स आर चेक्ड. आपके सारे पार्ट चेक होते हैं, सब में लाइट्स ऑन होती हैं, सारे पार्ट्स चेक होते हैं पहले आपके कंप्यूटर के कि वो प्रॉपर आपके कनेक्टेड है कि नहीं है. सो दिस प्रोग्राम इज ऑल्सो स्टोर्ड इन द रीड ओनली मेमोरी. इज इट क्लियर? सो द इंस्ट्रक्शन स्टोर्ड इन रोम कैन नॉट बी चेंज बट आर लॉस्ट वेन द कंप्यूटर इज स्विच्ड ऑफ. ओके, बट आर नॉट लॉस्ट वेन द कंप्यूटर इज स्विच्ड ऑफ. जब कंप्यूटर स्विच ऑफ भी जाता है, रोम की मेमोरी इरेज नहीं होती, रोम की मेमोरी सेम ही रहती है. इस ये एक डिफरेंट टाइप की मेमोरी है जो कि परमानेंट है. इट इज़ अ परमानेंट टाइप ऑफ मेमोरी, बट इट इज़ अ वेरी स्मॉल मेमोरी. इट कंसिस्ट वेरी वेरी लेस नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन इन इट फॉर अ स्टार्टअप ओनली एंड फॉर प्रोग्राम्स दैट फॉर चेकिंग प्रॉपर वर्किंग ऑफ ऑल द कंप्यूटर पार्ट्स. ओके, योर टाइमिंग ऑल्सो इज स्टोर्ड हेयर ओनली. लेट मी शो यू द रूम. यू कैन सी दिस इज योर रूम. ओके, एंड इट इज परमानेंटली स्टोर्ड देयर. जस्ट लाइक योर रैम को हम निकाल सकते हैं, हम चेंज करके दूसरी रैम इंसर्ट कर सकते हैं, बट रोम इज़ अ परमानेंट. इट इज़ इनबिल्ट मेमोरी. ये इसमें इनबिल्ट होती है आपके मदरबोर्ड में. दिस इज योर मदरबोर्ड. सारा सर्किट जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है इसी मदरबोर्ड में होता है बेटा. एंड दिस इज योर परमानेंट मेमोरी. थैंक यू एवरीवन. कीप वॉचिंग द वीडियो एंड डू योर वर्क प्रॉपरली ऑन अ रेगुलर बेसिस.